Hello guys, I am Hitesh Tripathi and I am your instructor via Newton School, and in this video, that is day 3 of this playlist Dynamic Programming, we are going to begin with knapsack problem. Okay, so previous video में भी हमने knapsack problem की पूरी detailing देख ली थी, ठीक है, कि knapsack होता क्या है, knapsack को हम कैसे approach कर सकते हैं, knapsack के types क्या क्या हो सकते हैं, ठीक है, different type of knapsack problems and उसका recursive solution भी हमने generate किया था, ठीक है, नैपसैक प्रॉब्लम का रिकर्सिव सॉल्यूशन 01 नैपसैक, ठीक है. तो वो रिकर्सिव सॉल्यूशन में भी हमने काफी चीजें देखी थी कि कैसे अप्रोच करना है किसी भी रिकर्सिव सॉल्यूशन को, एवरीथिंग, ठीक है. अब इस वीडियो में हम उसी रिकर्सिव सॉल्यूशन को नैपसैक प्रॉब्लम के डीपी में कैसे कर सकते हैं वो चेक करेंगे, ठीक है, और कैसे किसी रिकर्सिव सॉल्यूशन को डीपी में बदला जा सकता है वो भी देखेंगे, ठीक है. बट बिफोर स्टार्टिंग दिस वीडियो, जो कि बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, लेट्स जस्ट सी In few minutes, what is Newton School and what they are doing for you. So basically, Newton School is an e-learning platform which provides you different services for you and for your preparations. Like what they do, first thing is they provide you 6 months training and make you a full stack developer by teaching you front end development, back end development, and many more things for complete 6 months. And not only this, after that they will also get you placed in different companies like ThoughtWorks, Topper, 7-Eleven, Meesho, Deloitte, Dream11. So they have tie up with almost 300 companies of India. So if you want to know about their program, you can just come to newtonschool.co and check their pay after placement program, where the most amazing thing is that you don't need to pay even a single penny until and unless you get placed in any of these companies. And the minimum CTC which they try to provide you is 5 lakh. Okay, so you can just come and check it and get the most out of it. Second thing they have for you is Launchpad initiative, under which there is everything available for free. So you just need to come to newtonschool.co and sign up for free and start learning by taking any of the courses. Like they have different courses for you, okay, like for development, for competitive programming, for data structures and algorithms. You can just opt any course for free, and after the completion of any course you will also get your certificate of completion. You can also solve quizzes here. There are regular exercises for you. There is a Newton School ID for you where you can practice coding section also. Okay, so everything for free is available under Launchpad initiative, so just come and grab the most out of it for you. Third and most amazing thing they have for you these days is Newton School MS degree program. So if you are a working professional or anyone who wants to pursue master degree from abroad, but due to certain conditions and you are not able to go to abroad and take your master's degree in computer science, so you can just head towards Newton School master degree program, where they have tie up with MIA Digital University of Spain, and you will do your master's degree in complete 1 year, and after that only you will get your master's degree, and that degree will be applicable in India as well as in abroad. So if you want to pursue your master's degree in computer science from a abroad university, so you can just head towards Newton School MS degree program. And if you want to know more about it, you can just comment in the comment section and I will explain you everything. Or you can also go to the link in description, that is bit.ly/hitesh15, and you will get to know everything about it. Okay, so before starting, last thing is, if you haven't subscribed this YouTube channel, that is Code Kitchen Newton School, just go and subscribe this channel, and there are different playlists for you. You can also check that, like dynamic programming from scratch and data structures and algorithms. You have one more playlist like for programming, learning programming basics, and advanced C++ also, and for JavaScript also. So you can just head towards this YouTube channel and subscribe this. Okay, now let's just begin with today's video, and today will be most of the part of the video will be coding part. Okay, so don't worry about it. Knapsack mein last lecture tak humne kya dekha tha, iska recursive solution, theek hai, recursive solution dekha tha, aur ab hum knapsack ko kaise dp mein convert karte hain wo dekhne wale hain, theek hai. To first thing, किसी भी रिकर्सिव सॉल्यूशन को, ठीक है, हमारे पास कोई रिकर्सिव सॉल्यूशन है किसी भी प्रॉब्लम का, उसको कन्वर्ट करने में डीपी के में मैंने क्या बताया था कि डीपी होता क्या है. जनरली डीपी इज एनहांस्ड फॉर्म ऑफ रिकर्जन. एनहांस्ड फॉर्म ऑफ रिकर्जन मींस कि कहीं ना कहीं हम रिकर्जन की कॉम्प्लेक्सिटी को कम करते हैं, जो कि
लाइक 2 raise n complexity है, एक्सपोनेंशियल कॉम्प्लेक्सिटी है, ठीक है, हम उसको कहीं ना कहीं पॉलिनोमियल बनाते हैं लाइक डीपी का यूज करके. और वो हम कैसे करते हैं, कुछ जो ओवरलैपिंग सब प्रॉब्लम्स हैं जिनके लिए हम बार बार रिजल्ट कंप्यूट कर रहे हैं, ठीक है. लाइक मैंने बताया था कि ट्री बना के कि कोई एक प्रॉब्लम है, मान लो फॉर n-1 वैल्यू वी आर कंप्यूटिंग रिजल्ट अगेन एंड अगेन, ठीक है, इन आवर रिकर्सिव सॉल्यूशन. तो उस n-1 के लिए हम क्या करेंगे, कहीं पर रिजल्ट स्टोर कर लेंगे. और जब भी हमें अब n-1 की वैल्यू का रिजल्ट चाहिए होगा कहीं पर भी प्रॉब्लम है, वी कैन जस्ट गेट दैट रिजल्ट फ्रॉम अवर स्टोरेज. ओके, सो दैट्स वाई होता क्या है, डीपी को तुम एक तरीके से कह सकते हो कि मेमोइजेशन ऑफ रिकर्जन सॉल्यूशन, ठीक है. तुम क्या करते हो, कोई चीज़ें, कुछ चीज़ें अपने मेमोरी में या स्टोरेज में डाल देते हो, और जब भी तुम्हें उनका यूज़ है वो तुम वहां से निकाल लेते हो, बजाय इसके कि तुम रिकम्प्यूट करो, ठीक है. तो फर्स्ट थिंग विच वी डू इन डीपी फॉर डीपी सॉल्यूशन फ्रॉम रिकर्जन इज मेमोइजेशन ऑफ अ रिकर्जन सॉल्यूशन, ठीक है. तो पहला तरीका हमें पता चल गया जो हम रिकर्जन के बाद डीपी लगाने का कर सकते हैं, मेमोइजेशन, ठीक है, मेमोइजेशन कर सकते हो. तुम्हें सिंपली रिकर्सिव सॉल्यूशन में दो चार लाइनें ऐड करनी है, ठीक है, दो चार लाइनें, दैट इज जहां जहां पर तुम कोई नया रिजल्ट कंप्यूट कर रहे हो. सपोज तुम रिकर्सिव फंक्शन लिखते हो, रिकर्सिव कॉल करते हो, ठीक है, तुमने कोई रिकर्सिव फंक्शन लिखा, रिकर्सिव फंक्शन लिखा, ठीक है, और यहां पर तुमने क्या किया है, रिकर्सिव कॉल की, इट मीन्स तुमने यहां पर कोई एक न्यू वैल्यू कैलकुलेट की है ना, न्यू वैल्यू कैलकुलेट किए, तो अब तुम इसका रिजल्ट कहीं पर अगर स्टोर कर लो, ठीक है, तो बस यही चीज मेमोइजेशन हो जाएगी, ठीक है. एंड जब अगेन कोई रिकर्सिव कॉल हो, तुम सिंपली चेक कर लोगे, यू विल सिंपली चेक कि तुम्हारे पास ऑलरेडी रिजल्ट कंप्यूटेड तो नहीं है कहीं. अगर ऑलरेडी कंप्यूटेड है देन ऑब्वियसली यू आर नॉट गोइंग डाउन इन योर रिकर्जन फंक्शन, ठीक है, तुम वहीं पर वो रिजल्ट रिटर्न कर दोगे. तो दिस सिंपल 2 steps आर नोन एज मेमोइजेशन ऑफ अ रिकर्जन सॉल्यूशन. फाइन फाइन. अब होता क्या है कि एक और मेथड होता है, दैट इज टॉप डाउन अप्रोच. ओके, और यू कैन से कि टॉप डाउन अप्रोच को सिंपली जो तुमने बहुत सारी जगह देखा होगा, टॉप डाउन अप्रोच वही होती है. तो टॉप डाउन अप्रोच में क्या होता है, तुम सिंपली क्या करते हो, रिकर्जन को एलिमिनेट कर देते हो अपने सॉल्यूशन से, ठीक है. रिकर्जन में तुम करते क्या हो, ऑल पॉसिबल आंसर्स जो भी होते हैं तुम उन सबको कंप्यूट करके उसको मेमोजाइज करोगे, है ना. डीपी टॉप डाउन अप्रोच में तुम क्या करते हो, तुम सिंपली तुम लूपिंग के थ्रू यू कैन से कि तुम सारे रिजल्ट कंप्यूट खुद ही करते हो, ठीक है. सारे रिजल्ट, जितने भी पॉसिबल रिजल्ट्स हैं, तुम उन सबको कंप्यूट करके एक कहीं पर सारे के सारे रिजल्ट्स कंप्यूट करके आइटरेटिव मेथड से तुम सारे के सारे रिजल्ट कंप्यूट करके कहीं पर स्टोर करते हो, ठीक है. तुम उसमें रिकर्जन एलिमिनेट कर देते हो, बहुत सिंपल सी चीज है. अभी हम कोडिंग करेंगे तो कोडिंग में सब समझ में आ जाएगा, ठीक है. तो ये 2 मेथड होते हैं. मेमोइजेशन कहीं ना कहीं तुम्हारा ईजी पड़ जाता है, क्योंकि तुम्हें अगर तुमने रिकर्सिव सॉल्यूशन लिख लिया है तो रिकर्सिव सॉल्यूशन में तुम्हें बस 2 steps ऐड करने, मैंने अभी बताया था, जहां पर भी तुम अपने रिकर्सिव कॉल फंक्शन की कर रहे हो वहां पर बस जिसमें भी तुम्हें स्टोर करना है वो चीज़ लिख दो कि ये चीज़ यहाँ पे स्टोर हो जाए. और अगली बार जब भी तुम्हारा जो फंक्शन की शुरू है, तुम वहां पर हर बार चेक कर लो कि तुम्हारे पास करेंट स्टेट के लिए वो वैल्यू पहले से अवेलेबल है या नहीं, ठीक है. तो मेमोजेशन कहीं ना कहीं ईजी हो जाता है. और टॉप डाउन अप्रोच में तुम्हें रिकर्जन का थिंक नहीं करना पड़ता, ठीक है. टॉप डाउन अप्रोच में तुम्हें रिकर्जन थिंक नहीं करना पड़ता, और डायरेक्टली तुम टेबल बना के कुछ जितनी भी पॉसिबिलिटीज होती हैं वो हायर करते हो, ठीक है. तो हम ऑब्वियसली पहले मेमोइजेशन अप्रोच देखेंगे, फिर उसी को टॉप डाउन में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है. फाइन, तो लेट्स जस्ट गो टू द जो हमने प्रीवियस वीडियो में सॉल्यूशन देखा था रिकर्जन का, सबसे पहले हम वो खोल लेते हैं, ठीक है. तो न्यूटन स्कूल आईडीई में आ जाते हैं, और जो प्रीवियस वीडियो में हमने रिकर्जन का सॉल्यूशन देखा था वो लिखा हुआ है मैंने यहाँ पे, सिंपल सा सॉल्यूशन है, ठीक है. मैं एक बार इसको अगेन एक्सप्लेन कर देता हूँ. ये मेरा इनपुट है, जहाँ मैंने पहले नंबर ऑफ आइटम्स, फिर लिमिट ऑफ बैग, एंड देन डब्ल्यू में वेट एरे है, और यू कैन से कि वी में तुम्हारी वैल्यू एरे है, ठीक है. और ये मैंने जूम कर लिया है फॉर यू ओनली. एंड ये मेरा रिकर्सिव फंक्शन है नैपसैक का, जहाँ पे मैंने एक ये लिमिट ऑफ द बैग,
ये मेरी वेट एरे आइटम्स की, ये मेरी वैल्यू एरे और ये मेरा एन नंबर ऑफ आइटम्स। और सिंपली मुझे पहली चीज़ क्या रिटर्न करनी थी कि ये बेस केस ऑफ रिकर्शन, ठीक है, कि अगर नंबर ऑफ आइटम्स जीरो हैं या फिर लिमिट ऑफ बैग जीरो है तो रिटर्न जीरो, अदरवाइज चेक कि इफ वी कैन इंक्लूड करेंट एलिमेंट और नॉट। अगर हम इंक्लूड एक्सक्लूड करना चाहते हैं करेंट एलिमेंट को, ठीक है, तो डायरेक्टली हमें क्या प्रीवियस स्टेट ही रिटर्न कर देनी है, उस एलिमेंट को बस एलिमिनेट कर देंगे जो करेंट एलिमेंट है दैट इज एन माइनस वन, और बाकी पूरा रिकर्शन फंक्शन सेम रहे। अदरवाइज अगर हम इंक्लूड कर सकते हैं तो हमें दोनों का मैक्सिमम कि हम इंक्लूड कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं, ठीक है, तो ये था दैट इज कि अगर इंक्लूड कर रहे हैं तो उसकी वैल्यू ऐड हो जाएगी, और यहाँ पे जो मेरा लिमिट है बैग में उसकी लिमिट कितने से डिक्रीज हो जाएगी, करेंट आइटम के वैल्यू से, ठीक है, जो करेंट आइटम का वेट है उससे, और साइज ऑफ एरे नंबर ऑफ आइटम्स भी एक डिक्रीज हो जाएंगे क्योंकि हमने करेंट आइटम को कंसिडर कर लिया, ठीक है। अब मुझे इसी में मैंने दो स्टेप्स तुम्हें बताए थे, अभी दो स्टेप्स मैंने क्या क्या बताए थे तुम्हें, सबसे पहले फंक्शन, जैसे ये रिकर्जन फंक्शन है, ये रिकर्जन फंक्शन है, ठीक है, तुम कहीं पर भी रिकर्सिव कॉल कर रहे हो उसके आगे तुम्हें जिस चीज़ में भी आंसर स्टोर करना है वो लिख दो और उसमें स्टोर कर दो, और रिकर्जन फंक्शन के शुरू में तुम्हें बस चेक कर लेना कि करंट स्टेट के लिए कहीं प्री कंप्यूटेड आंसर है तो नहीं ऑलरेडी, ठीक है। तो वही अब हम यहाँ पे करेंगे, हमें सिंपली दो चीज़ें चेक करनी है। सबसे पहली चीज़ हम आंसर अपने स्टोर किस में करेंगे, तो उसके लिए हम ऑब्वियसली डीपी एरे बना लेते हैं, ये चीज़ मैं बता चुका हूँ, ठीक है, ऑलरेडी जहाँ पे मैंने फर्स्ट वीडियो इस प्लेलिस्ट का बनाया था कि डीपी क्या है, कैसे स्टार्ट अप्रोच करते हैं क्वेश्चंस को, ठीक है। तो हम करेंगे क्या, हमें सबसे पहले रिकर्जन के बाद सेकेंड स्टेप होता है हमारी नंबर ऑफ स्टेट्स ऑफ आर डीपी एरे, ठीक है, कितनी स्टेट्स हमें अपने डीपी एरे में लानी है, मिनिमम स्टेट्स। तो वो हम कैसे चेक करेंगे, सबसे पहली चीज़ मैंने बताई थी कि जितने भी चेंजिंग वेरिएबल्स हैं हमारे रिकर्जन के सॉल्यूशन में, चेंजिंग वेरिएबल्स, ये सारी चीज़ें मैं ऑलरेडी प्रीवियस वीडियोस में बता चुका हूँ, तो अगर आपने ये प्लेलिस्ट यहीं से शुरू की है तो यू कैन जस्ट हेड टुवर्ड्स फर्स्ट वीडियो ऑफ दिस प्लेलिस्ट, ठीक है। जितने भी चेंजिंग वेरिएबल्स हैं, चेंजिंग वेरिएबल्स कौन कौन से हैं, हर बार मेरी कोई भी नया आइटम मैं ऐड करूंगा या फिर मैं कुछ भी करूंगा तो होगा क्या, मेरा सिंपल सा मेरा बैग की लिमिट चेंज होगी दैट इज कैपिटल डब्ल्यू, ठीक है, और नंबर ऑफ आइटम्स तो मेरे हर बार चेंज हो ही रहे हैं दैट इज n-1 बार बार हो रहा है, ठीक है, वन से डिक्रीज हो रहा है, तो यही दो वैल्यूज हैं जो मेरी चेंज हो रही हैं, तो कहीं ना कहीं मुझे खाली इन दोनों वैल्यूज के लिए अपना स्टोरेज करना है, ठीक है। तो फर्स्ट वैल्यू इज लिमिट ऑफ बैग, ठीक है, एंड सेकेंड वैल्यू इज नंबर ऑफ आइटम्स। तो अब ये जितने भी डिफरेंट वैल्यूज पॉसिबल है उन सब के लिए मुझे स्टोरेज करना है, तो मेरी एरे क्या बन जाएगी, 2D एरे बनेगी क्योंकि दो स्टेट्स हैं, ठीक है, तो मैं एरे को नाम देता हूँ डीपी, और जितनी भी पॉसिबल डिफरेंट वैल्यूज है उन सबका स्टोर करना है मुझे रिजल्ट। तो क्या कर देंगे, w+1 और n+1 साइज की, क्यों, क्योंकि अगर मैं डब्ल्यू साइज की, ये सेफर साइड होती है, ठीक है, तुम डब्ल्यू साइज के में भी स्टोर कर सकते हो, बट मैं हर इंडेक्स को, तो मेरा लास्ट इंडेक्स w+1 क्या स्टोर करेगा, w, ठीक है, इंडेक्स के करेस्पॉन्डिंग रखना चाहता हूं मैं, तो इसलिए मैंने लिया ऐसा, ठीक है, फाइन। तो मैंने एक ये डीपी एरे बना ली, अब मैं इसको किसी ऐसी चीज से स्टोर कर दूंगा जो मेरा कभी भी पॉसिबल आंसर हो ही नहीं सकता, दैट इज तुम इसको किससे, -10 से कर सकते हो या फिर -1 से भी कर सकते हो। -1 मेरा कभी भी नॉट पॉसिबल आंसर क्यों है, क्योंकि मेरा मैक्सिमम, मैं नैपसैक प्रॉब्लम में निकाल के आ रहा हूँ मैक्सिमम वैल्यू, और मैक्सिमम वैल्यू मेरी जीरो ही हो सकती है स्मॉलेस्ट में, और जीरो से कम नहीं हो सकती, दैट्स व्हाई मैंने इसको -1 से कर लिया, तो -10 से कर लो, वो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बस तुम डीपी को ऐसी चीज से इनिशियलाइज करते हो जो तुम्हारा कभी भी पॉसिबल आंसर नहीं हो सकता, ठीक है, फाइन। तो मैं क्या करूंगा, सिंपली देखो मैं यहाँ पे लिखना शुरू करता हूँ मेमोजेशन का कोड, और मुझे खाली कुछ चीज़ें ऐड करनी। मैंने एक डीपी एरे ले ली जिसका मैंने साइज बताया, तो मैं n+1 w+1, ठीक है, ये मैंने एक डीपी एरे ले ली। अब पहली चीज़ क्या, तुम यहाँ पे n+1 और w+1 से इनिशियलाइज करोगे, तो यहाँ पे तुम्हें क्या चाहिए, सबसे पहले n और w की वैल्यू इसके ऊपर कहीं डिफाइन होनी चाहिए, लेकिन वो डिफाइंड नहीं है, तो तुम क्या करोगे कि मैक्सिमम साइज की भी ले सकते हो, ठीक है, ये चीज़ C++ के बेसिक फंडामेंटल्स हैं, ये चीज़ मैं तुम्हें यहाँ पे बताने नहीं वाला हूँ, ओके, ऑब्वियस ही चीज़ है, वीडियो बहुत ज़्यादा खिंच जाएगी,
तो तुम्हें अगर फंक्शन में बार बार डीपी एरे पास नहीं करनी है तो तुम इसलिए डीपी एरे को सबसे ऊपर करो, और ये बेस्ट प्रैक्टिस होती है। और मैं मैक्सिमम साइज जो भी डीपी एरे का पॉसिबल है वो ले लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो मैंने 1000 1000 ले लिया। अब मुझे इसको इनिशियलाइज करना है -1 से, तो इनिशियलाइज करने के लिए मैं सिंपली क्या कर सकता हूँ, एक एक्स्ट्रा फंक्शन बना लेता हूँ, ठीक है। और मैं यहाँ पे मेम सेट कॉल कर दूंगा डी पी एरे के लिए, ठीक है। तो ये मैंने कर दिया, और मैं लास्ट में जाके अपना मेन फंक्शन जो भी है वहाँ पे ये फंक्शन कॉल कर दूंगा, ठीक है। तो तुम दूसरी चीज़ क्या कर सकते हो, इस डी पी एरे को फंक्शन में अपने नैपसैक फंक्शन में पास भी कर सकते हो, ठीक है। मैंने डी पी एरे -1 से इनिशलाइज कर दिया। अब मुझे सिंपल सी चीज़ क्या करनी है, अब सीधे यहाँ पे मुझे चेक करना है कि अगर ये वैल्यू है, ठीक है, तो मैं एक तरीके से यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, रिजल्ट ही रिटर्न कर रहा हूँ। तो मैं क्या कर सकता हूँ, डी पी ऑफ आई एंड आई की सॉरी एन, करेंट स्टेट मेरी क्या हो जाएगी, डब्ल्यू इज इक्वल्स टू 0, और ये रिटर्न हो जाएगा। तो 0 मैंने स्टोर भी कर दिया और रिटर्न भी कर दिया डी पी ऑफ एन डब्ल्यू, ठीक है, फाइन। अब मुझे सिंपली चेक करना है यहाँ पे कि मान लो करेंट स्टेट मेरी क्या है, डी पी ऑफ एन एंड कैपिटल डब्ल्यू डज नॉट इज इक्वल्स टू -1 है। तो मुझे क्या सिंपली रिटर्न कर देना है यहाँ पे, डी पी ऑफ एन एंड कैपिटल डब्ल्यू, करेंट स्टेट का रिजल्ट जो मैं कंप्यूट करने आया हूँ रिकर्सिव फंक्शन से, अगर वो मेरे पास पहले से है तो मुझे क्या रिटर्न करना है, उसकी वैल्यू डायरेक्टली, है ना। अदरवाइज मुझे जहां पे भी मैं कंप्यूट कर रहा हूँ कोई नई वैल्यू, वहां पे क्या कर देना है, सिंपली वो चीज स्टोर कर दिया। नहीं है तो मैं यहां पे लिख दूंगा सिंपली एन और डब्ल्यू की वैल्यू स्टोर कर दो यहां पे, और सेम थिंग यहां पे डी पी ऑफ एन और कैपिटल डब्ल्यू की वैल्यू स्टोर कर दो, ठीक है। बहुत इजी सी चीज लिखी है मैंने यहां पे। तो कोई अब ये हुआ क्या, मेरे सारे के सारे कोड का मेमोइजेशन हो गया, यू कैन इजिली सी दैट, ठीक है। अब अगर मैंने ये इनपुट डेटा ले रखा है, ठीक है, इसके लिए मैं रन करके देखता हूँ और देखते हैं आउटपुट सही आता है या नहीं। 300 आउटपुट आ रहा है, मैं यहाँ पे थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ, ठीक है। मान लो मैंने इसको कर दिया 50, ठीक, और इसको कर दिया मैंने 200, ठीक है। तो अब मेरा अकॉर्डिंग टू मी आंसर आना चाहिए अराउंड 300, ठीक है। तो 300 तो अभी भी आ ही जाएगा, 100 कर दिया, तो अब मेरा आंसर आना चाहिए अराउंड 200 200 आंसर मेरा आ रहा है, ठीक है। तो हुआ क्या कि ये मेरा डीपी का कोड हो गया मेमोइजेशन के थ्रू। मैंने पूरा का पूरा रिकर्जन में बस एक दो तीन स्टेप्स ऐड कर दिए, जहां पे भी मैं कोई नया आंसर कंप्यूट कर रहा हूं मुझे वहां पे क्या करना है, वो वैल्यू स्टोर कर देनी है, और जब भी रिकर्जन कॉल के शुरू में मुझे चेक कर लेना कि वो कहीं से मैंने प्री कंप्यूट तो नहीं कर रखी, ठीक है, फाइन। अब अगर इसी चीज को मुझे टेबुलेशन या फिर टॉप डाउन मेथड से करना है, तो मैं एक और फंक्शन लिखना हूं, ठीक है, या फिर मैं ऊपर वाले फंक्शन को ही, देखो हम कैसे कर सकते हैं, हमें सिंपली ऊपर का जो फंक्शन है वही करना है कॉपी, ठीक है, और हम सारी पॉसिबल वैल्यूज के लिए रिजल्ट कंप्यूट कर लेंगे, ठीक। तो हम सबसे पहले तो सेम चीज वही देखेंगे कि इफ आई, हम सारी पॉसिबल वैल्यूज के सब लिए सबसे पहले क्या कर लेंगे, लूप कर लेंगे, यही करना था हमें, सारी n और w की जितनी भी पॉसिबल वैल्यूज है सबके लिए लूप किया। पहली चीज मुझे क्या चेक करनी है कि अगर जो मेरा वेट है, ठीक है, i क्या है मेरा, नंबर ऑफ करंट नंबर ऑफ आइटम्स, तो वो 0 है अगर, या फिर जो मेरा करंट वेट है वो 0 है, तो मुझे सिंपली क्या करना है, डी पी ऑफ आई जे मेरा कितना हो जाएगा, 0, है ना, फाइन। एल्स मुझे सिंपली क्या चेक करना है, जो भी मेरा रिकर्जन का सॉल्यूशन है मुझे वही सिंपली फॉलो करना है, क्योंकि स्टेप्स मेरे सेम रहे कंप्यूटेशन के, ठीक है। तो एल्स में मुझे अब सिंपली क्या चेक करना है, करंट आइटम का वेट, करंट आइटम का वेट मेरा क्या होगा, i-1 होगा यहाँ पे। अब ये चीज मुझे बताने की आई गेस जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं आई की वैल्यू कहां से ले रहा हूँ, 1 से n तक की, ठीक है। तो एक उसका इंडेक्स अपना चेक कर लेना, और अगर वो जे के इक्वल है, करंट वेट के इक्वल है, ठीक है, तो तुम्हें सिंपली क्या करना है, उसकी रिजल्ट वैल्यू तुम कैसे स्टोर करोगे, डी पी ऑफ आई एंड जे विल बी सिंपली इक्वल्स टू
दिस वैल्यू, ये चीज समझ में आ गई होगी, ये वाली लाइन हम लिख रहे हैं यहां पे, तो कैसे लिखेंगे, मैक्स ऑफ, ठीक है, वैल्यू ऑफ आई माइनस वन है आइटम प्लस, ये वो वाला केस है जब हम उस वैल्यू को इंक्लूड कर सकते हैं और कर भी रहे हैं, ठीक है, तो डीपी ऑफ एक सेकेंड मुझे लिखने दो, ठीक है, और तुम्हें सब चीज समझ में आ जाएगी, जे माइनस वेट ऑफ आई माइनस वन एथ आइटम, ठीक है, तो ये हुआ क्या, मैं करंट आइटम आई पे हूं, ठीक है, तो मैं आप सिंपली बोलूंगा कि मैंने करंट आइटम को इंक्लूड किया तो उसका वेट ऐड हो जाएगा, और जो मेरा आई माइनस वन आइटम तक और जो मेरा वेट हो जाएगा यहां पे वो कितना हो जाएगा, जे माइनस वेट ऑफ करंट आइटम दैट इज डब्ल्यू आई माइनस वन, ठीक है, तो इजी सी चीज है, तुम्हें बस कुछ ज्यादा देखने की जरूरत नहीं है, या फिर मैं करंट आइटम को इंक्लूड ना करूं, ठीक है, तो वो किसके इक्वल हो जाएगा, डीपी ऑफ आई माइनस वन, और मेरा जो करंट वेट है वो कितना रहेगा, सिंपली जे, ठीक है, फाइन, अदरवाइज मेरा सिंपली क्या हो जाएगा, डीपी ऑफ आई जे विल बी सिंपली इक्वल्स टू डीपी ऑफ आई माइनस वन जे, ठीक, कि मेरे करंट नंबर ऑफ आइटम्स भी जो पहले थे वो उसमें एक प्लस हो गया अभी बस, और जो मेरा लिमिट था बैक का वो सेम रहेगा, ठीक है, और ये सब पूरे दोनों लूप के एक्सक्यूशन के बाद हमने सारी की सारी वैल्यूज कंप्यूट कर ली हैं, अब हमें सिंपली क्या रिटर्न करना है, ठीक है, तो अगर अब मैं इस कोड को रन करके देखूं तो देखते हैं कि होता क्या है, ठीक है, हमें नैपसैक का जो पहले का कोड था उसको सिंपली क्या करना है, कमेंट आउट करना है, तो हमने उसको कमेंट आउट कर दिया, ठीक, और बाकी सारी चीज़ें ऑलमोस्ट हमारी सही हैं, तो चेक कर लेते हैं, अगर कोई एरर आएगी तो हम हटा के भी देखेंगे, कोई एरर आई है, ठीक है, तो डी पी ऑफ जे माइनस, ठीक है, तो यहाँ पे कुछ एक चीज़ लिखी हुई है कि मैक्स ऑफ वैल्यू आई माइनस वन एंड सॉरी जे माइनस, ये चीज क्या है यहां पे, एक सेकेंड मुझे एक सेकेंड का टाइम दो बस देखने के लिए, ठीक है, जे वॉज नॉट डिक्लेयर्ड इन दिस स्कोप, तो जे तो हमने डिक्लेयर कर रखा है एक्चुअली, कैपिटल जे नहीं डिक्लेयर कर रखा है, ठीक है, तो ये एक छोटी सी एरर ये थी कि ये कैपिटल जे मैंने यहां पे लिख दिया था, और अब हम देखते हैं क्या सारी की सारी चीजें हट गई हैं यहां से, तो आंसर हमारा 200 आ चुका है, ठीक है, तो इतना सा चेंजेस था, ठीक है, एंड सॉरी फॉर दिस कैपिटल जे, आई कैन अंडरस्टैंड, तो मैंने आपको मेमोइजेशन और टॉप डाउन अप्रोच दोनों बता दिए, ठीक है, तुम्हें सिंपली करना क्या है, सबसे पहले रिकर्जन का सॉल्यूशन ही थिंक करने की कोशिश करनी है, और उसमें इजी केसेस में मेमोइजेशन का सॉल्यूशन उसको कन्वर्ट करने की कोशिश करनी है, सो थैंक यू गाइज फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, इफ यू स्टिल हैव एनी डाउट यू कैन जस्ट आस्क इन कॉमेंट सेक्शन, प्लस इफ यू हैवेंट विजिटेड न्यूटन स्कूल येट जस्ट गो एंड चेक देयर पे आफ्टर प्लेसमेंट प्रोग्राम लॉन्च पैड इनिशिएटिव, एंड फॉर न्यूटन स्कूल एमएस डिग्री प्रोग्राम यू कैन जस्ट गो टू द लिंक इन डिस्क्रिप्शन दैट इज bit.ly/hitesh15, एंड ऑल्सो सब्सक्राइब दिस यूट्यूब चैनल दैट इज कोड किचन न्यूटन स्कूल, थैंक यू गाइज फॉर वॉचिंग।